Namaste riders. So this I have bought this new Beauty Interceptor Chrome BS6. So this is a walk around video along with the note of the bike कि क्या इसका एग्जॉस्ट का नोट है, और दूसरा इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि क्या कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स मैंने फेस की वाइल बाइंग दिस बाइक, और ख़रीदने के बाद मेरे को क्या लग रहा है कि क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं इन द फर्स्ट वीक आफ्टर परचेजिंग, और उनका सोल्यूशन क्या हो सकता है। तो पहले तो नोट सुन लेते हैं बाइक का। इट्स ट्रूली अ ब्लिसफुल साउंड जो बाइक करती है। तो दिस इज़ द नोट ऑफ द बाइक। ये नॉर्मल नोट है विदाउट रेविंग, जस्ट ये स्टार्ट हुई है, और थोड़ा रेव करके देखते हैं क्या नोट आता है। तो दैट क्लासिक नोट ऑफ रॉयल इनफील्ड इज़ देयर इन दिस ब्यूटी, और यहाँ पर इसका रॉयल इनफील्ड का ऐसा लोगो है। तो दैट इज़ ऑल्सो मार्वलस। और अगेन दिस इज़ क्रोम, जो कि अराउंड मेरे को ऑन रोड 3,30,000 का पड़ गया ये मॉडल, जिसमें इट वॉज 285 वॉज द बेस प्राइस, और 23 का RTO का था, और 22 का जो था वो इंश्योरेंस में था। अच्छा, अब आते हैं प्रॉब्लम्स पे। मैंने ब्लॉग्स पढ़े थे, वीडियोस देखी थी, जैसे सब हर कोई रिसर्च करता है बाइक खरीदने से पहले। तो मेरे को सबसे पहले काफ़ी लोगों ने कहा था कि दीज आर नॉट प्लेस्ड नाइसली, बट अभी जब देख रहे हैं तो प्रॉब्लम में इसको फेस किया जा रहा है। क्या होता है कि जब आप बाइक चलाते हुए इस पे नीचे पैर करते हैं अपने ऐसे, तो क्या ये ऐसे ऐसे लगता है आपके पैर पर। दिस इज़ हाउ इट फर्मली इट हिट्स योर लेग। तो उसका एक सॉल्यूशन ये हो सकता है कि आप जब बाइक चला रहे हैं तो पैर अपना थोड़ा पीछे करके करें। तो ये सॉल्यूशन मेरे को लगा कि ठीक है, फाइन। इसके साथ थोड़ा राइडिंग करने के साथ इसका आदत पड़ जाता है। अगेन सेकंड प्रॉब्लम जो था वो था कि इंजन में से जो हीट आ रहा था थोड़ा ज़्यादा था। मेरे को लगा, आई फेल्ट इट इन माई फीट रीजन। तो उसका सॉल्यूशन ये है कि जब भी आप बाइक चलाएं बूट्स पहन के अच्छे से चलाएं। अगेन एक प्रॉब्लम इसका इंडिकेशन में यहाँ पे जो पेट्रोल इंडिकेट करता है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम आता है कि कभी थोड़ा ज़्यादा कभी थोड़ा कम, बट आफ्टर अ राइड ऑफ 2 और 3 किलोमीटर्स वो ओके बताता है। फाइन। हेलमेट मेरे को साथ में मिला था, और ये इसका पूरा वॉक अराउंड है। एक प्रॉब्लम जो शायद कोई भी नहीं बताता वो ये है कि ख़रीदते हुए अगर आप बाइक को फाइनेंस करवाते हैं, तो जो फाइनेंस के लिए वहाँ पर लोग बैठे हैं ना, वो कहते हैं कि 6 to 7% फ्लोटिंग में हो जाएगा। बट जब सेम चीज़ मैंने सेम बैंक से पूछी, आई विल नॉट रिवील द नेम ऑफ द बैंक, सी हाउ ब्यूटीफुल क्रोम लुक्स, तो वो चीज़ ये थी कि उन्होंने कहा कि 14% से कम में तो हम लोन देंगे ही नहीं। तो उन्होंने मेरे को अराउंड जो EMI का बताया वो समथिंग इट वॉज, जब 6 to 7% वालों ने बताया, इट वॉज 8686 समथिंग, 8686, मतलब 8680 समथिंग इट वॉज। अच्छा, मैंने बैंक से पूछा, देवर सेइंग कि हम तो आपको 8400 समथिंग में ही दे देंगे फॉर द सेम ड्यूरेशन। तो इससे ये पता लगा कि वो जो EMI वाले कह रहे थे वो तो मेरे को 14% के करीब लगा कर बोल रहे थे, और इट वॉज नॉट वर्थ इट। तो मैंने पूरा जो भी था पेमेंट करके ख़रीद ली। सेकेंड थिंग, कंपनी से मेरे को ये गार्ड्स लगे मिले थे साइड में। यहाँ पर देख सकते हैं कि एल्यूमिनियम का जो ये है नीचे, ये भी मैंने एसेसरीज़ में साथ में लिया था। ये चीज़ थी एक। जो प्रॉब्लम मेरी ये रही साथ में बाइक के कि इसके डिस्क में से अभी साउंड आ रहा है, वो मैं फर्स्ट सर्विस में एक बार चेक करवाऊँगा। तो ये चीज़ आप चेक करके रखिए कि क्या आपको बाइक को फाइनेंस करवाना है और यू वांट टू परचेज इट एज इट इज़। ये चीज़ है। कलर्स आपके पास वैरायटी ऑफ ऑप्शंस, बट मैंने क्रोम इसलिए लिया क्योंकि क्रोम दिखता है यार, मज़ा आता है क्रोम रॉयल एनफील्ड पर जब वो। और दूसरी चीज़ मैं ये एडवाइस करूँगा आपको कि बाइक को लेमिनेट करवा लें, बिकॉज आई हैव गॉट दिस लेमिनेटेड ये, और दिस आई हैव गॉट सम 50% लेमिनेशन डन, 50% ब्लैक। अब इसमें क्या है कि अगर हाथ रखा जाए ना तो फिंगरप्रिंट जो आता है वो जल्दी से इरेज हो पाता है, जबकि स्ट्रेट अवे जो क्रोम था उसमें नहीं हो पा रहा था। और मैं करनाल में रहता हूँ और मैंने बाइक अम्बाला से ली है, तो मेरे को एक क्वेरी थी कि जो नंबर होगा वो कैसे होगा, RTO का क्या सीन रहेगा। उसमें सिर्फ इतना सीन रहता है कि अगर आप यूजुअली अपने शहर से लेते हैं बाइक, तो जो नंबर होता है वो आपको एजेंसी से, जो भी शोरूम है, वो अरेंज करके दे देते हैं।
अब अम्बाला से ली तो उन्होंने मेरे को एक लेटर बना कर दिया जो मैंने आरटीओ में सबमिट किया, आज ही मैं सबमिट करके आया हूँ। और वो परफेक्ट था लेटर। जस्ट आपको सबमिट करने जाना होता है, उसके लिए आपको ऑनलाइन एक अपॉइंटमेंट बुक करवानी होती है। तो उसके साथ आपको नंबर मिलता है, उसका मैसेज आ जाता है। सी दिस इज़ लो बीम और ये हाई बीम हो गया। तो ये बाइक ऐसा दिखता है आगे से। और बाकी मिरर्स मैंने सारे साथ में अटैच रखे हैं क्योंकि बहुत अच्छा लुक देता है। क्रोम मिरर्स हैं तो काफ़ी अच्छा लुक आता है बाइक में क्रोम के साथ। अगेन सो दिस इज़ हाउ इट इज़। अगर आप खरीद रहे हैं तो बहुत अच्छा है। आपकी कोई भी क्वेरीज हैं आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और स्टे ट्यून्ड क्योंकि नेक्स्ट वीडियो मैं इसकी सर्विस के बाद बनाने वाला हूँ। फर्स्ट सर्विस इज़ एट 500 किलोमीटर्स, 300 किलोमीटर्स मैंने राइड कर लिया बाइक को। और जो फर्स्ट सर्विस के बाद मेरा रिव्यू रहता है उस पर मैं आपको अगला वीडियो दूंगा। सो स्टे ट्यून्ड, टाटा एंड हैप्पी राइडिंग।